Hi friends, this is Navneet and here in this video I'm going to discuss with you the 200 most expected questions from Indian polity and governance. So as you know that we had already covered around 145 questions from part 1 to part 4 of the constitution in my last video. So both the videos will be very beneficial for you. In totality you will be getting around 345 questions. So if you have clarity of thoughts, these two videos are more than sufficient for you, I guess. Right. Further, I have also included some important appointments which have taken place recently, and also I have included the appointments which are important from your exam point of view. Right. So just watch this video till end. It will be very beneficial for you. And further, I request the students who are watching my video to please subscribe to my channel FatehEducom if you have not subscribed, and if you like you can also follow me on my Facebook page. I have mentioned the link for my Facebook page in the description of this video, so you can get it from there. Right, so let's start. First of all, we have questions relating to union government. The first question is, who is the head of union government? The answer is President of India. Right, President as the first citizen of India is the head of the union executive. Second question is, supreme command of the defense forces shall be vested in the President of India. Ye question kaafi baar ye SSC mein poochte hain, theek hai, supreme command of the defense forces kiske paas rehti hai. Then next is, the electoral college of presidential elections consists of, number 1, elected members of both the houses of parliament, number 2, elected members of the legislative assemblies of the state, number 3, elected members of legislative assemblies of UT of Delhi and Puducherry. ठीक है, तो Delhi and Puducherry generally आपने देखा होगा काफी मतलब जगहों पे लिखा होता है, तो ये इसलिए mention होता है because these two have their own legislative assemblies, right? And moreover, if we talk about the impeachment process of the president, तो उसमें जो generally nominated members होते हैं, they also take part in the impeachment process. And on the other side, if we talk about the vice presidential elections, तो nominated members also take part in the vice presidential elections. But if we talk about the presidential इलेक्शन, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ जो होते हैं इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं. ठीक है, बोथ दी हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट के, लेजिस्लेटिव असेंबलीज के और लेजिस्लेटिव असेंबलीज ऑफ यूटीज ऑफ दिल्ली एंड पुडुचेरी के. देन नेक्स्ट क्वेश्चन इज, टू बी प्रेसिडेंट अ पर्सन मस्ट हैव कंप्लीटेड द एज ऑफ 35 ईयर्स. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, द ओथ टू प्रेसिडेंट इज एडमिनिस्टर्ड बाय चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, द प्रेसिडेंट कैन बी इम्पीच्ड ऑन द ग्राउंड्स ऑफ वायोलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. ठीक है, ये जनरली ये भी पूछ सकते हैं आपको कि किस बेसिस पे प्रेसिडेंट जो है उसको इम्पीच किया जाता है, तो दैट इज ऑन द बेसिस ऑफ वायोलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. ऑल्दो कि जो वायोलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, इट हैज नॉट बीन डिफाइंड इन द कॉन्स्टिट्यूशन कि क्या होता है. ठीक है, एंड ही हैज टू बी इन्फॉर्म्ड इन राइटिंग अबाउट द इंटेंशन टू इनिशिएट इम्पीचमेंट प्रोसीडिंग्स 14 डेज इन एडवांस. ठीक है, अगर वाइस प्रेसिडेंट की रिमूवल की बात करें तो उसको भी जो है 14 डेज इन एडवांस का नोटिस जो है वो दिया जाता है कि हम तुम्हारे अगेंस्ट जो है वो इम्पीचमेंट प्रोसीडिंग या रिमूवल प्रोसीडिंग इन केस ऑफ वाइस प्रेसिडेंट की इनिशिएट करने जा रहे हैं. नेक्स्ट इज, अंडर आर्टिकल 74 द एडवाइस ऑफ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर इज मेड बाइंडिंग ऑन द प्रेसिडेंट. ठीक है, तो ये जरूरी था, इसको जो था हमारे, अगर हम बात करें बिफोर 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976, द एडवाइस ऑफ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर वॉज not binding on the president. So as we have parliamentary form of government and not the presidential form of government, तो ये जो provision थी वो जरूरी थी लानी. ठीक है, और इसके चलते जो था ये provision लाई गई by 42nd constitutional amendment 1976 कि council of minister की जो भी advice होगी that will be binding on the president. Next is, who is the only person to perform functions of president two times in different capacities? ठीक है, तो एम हिदायतुल्ला जो थे उन्होंने first time as a chief justice of India in 1969 तब act किया था as a president, and second time जब वो vice president थे 1982 में तब act किया था as a president. ठीक है, next is, who is the first president of India? As you all know, he is Dr. Rajendra Prasad, and if we talk about the first Sikh president of India, and he is Gyani Jail Singh. ठीक है, और first जो Sikh prime minister है, he is none other than Manmohan Singh.
Then next question is, Attorney General of India is appointed by the President of India. ठीक है, और President ही इसकी जो salary होती है वो देखता है और decide करता है, and इसको जो है वो sorry salary पे नहीं रखा जाता है, just retainer होता है वो. ठीक है, retainer पे रखा जाता है, और क्योंकि ये जो होता है वो मतलब इसको कोई tenure, कोई fixed tenure के लिए भी appoint नहीं किया जाता है, under article 76 इसकी appointment होती है, and he can take part in the proceeding of both the houses of parliament, but you have to remember this that he has no right to vote. ठीक है, ये चीज important है with respect to attorney general जो आपको याद रखनी है. The current attorney general is K.K. Venugopal. तो अगर आप the Hindu या कोई भी newspaper regularly पढ़ते हो तो appointments आपको ये भूलती नहीं है, because regular basis पे ये जो है normally आती रहती हैं. Then the second Dalit president of India is Ramnath Kovind, ठीक है, जो अभी elect हुए हैं, and first president जो थे Dalit president, he was K.R. Narayan. The first woman to become president of India is Shrimati Pratibha Patil. Then next is Missile Man of India, which president is known as Missile Man of India, so he is none other than APJ Abdul Kalam. Next question is, the president has right to obtain information from prime minister under article 78. ठीक है, तो ये माना जाता है कि जो article 78 है उसके अंडर जो प्राइम मिनिस्टर है वो एक तरह का रिपोर्टर का काम करता है प्रेसिडेंट को. ठीक है, जो भी पॉलिसीज, जो भी डिसीजंस होते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बीच में, जो भी बातचीत होती है, तो उसको वो इन्फॉर्मेशन जो है वो प्राइम मिनिस्टर को, प्रेसिडेंट को देनी होती है. ठीक है, तो प्राइम मिनिस्टर इस आर्टिकल के अंडर एज अ रिपोर्टर काम करता है प्रेसिडेंट को. देन प्रेसिडेंट कैन अपॉइंट टू लोकसभा टू पर्सन्स ऑफ एंग्लो इंडियन कम्युनिटी. ठीक है, तो जनरली 12 मेंबर्स जो होते हैं वो राज्यसभा को नॉमिनेट कर सकता है प्रेसिडेंट. जनरली वो फोर मेजर फील्ड्स होती हैं जिससे बिलोंग करते हैं, लाइक लिटरेचर, साइंस, सोशल सर्विस एंड आर्ट. ठीक है, और इफ यू टॉक अबाउट लोकसभा, ही कैन अपॉइंट टू पर्सन ऑफ एंग्लो इंडियन कम्युनिटी. उसके बाद है, द प्रेजिडेंट समन्स द सेशंस ऑफ पार्लियामेंट. He must ensure the time elapsed between two sessions must not be more than 6 months, right? Then उसके बाद है, the power of president to say no to a bill. To say no to a bill, अगर president ने मना कर दिया, ठीक है, तो उसके बाद वो जो bill है वो act नहीं बनेगा. ठीक है, and then ये होता है जब वो प्रेसिडेंट अपनी ये वाली पावर यूज करता है टू से नो टू अ बिल, तो वो अपनी एब्सोल्यूट वीटो पावर जो है वो यूज करता है. ठीक है, एंड बिल नेवर बिकम्स एन एक्ट इफ अ प्रेसिडेंट यूजेस दिस एब्सोल्यूट वीटो. और एब्सोल्यूट वीटो अब तक अगर किसी ने गट्स थे यूज करने के, तो ही वॉज ओनली APJ अब्दुल कलाम. देन उसके बाद है, एक्सरसाइज ऑफ वीटो बाय प्रेसिडेंट व्हेन ही रिटर्न्स अ बिल फॉर रिकंसिडरेशन ऑफ द पार्लियामेंट इज सस्पेंसिव वीटो. ठीक है, जब प्रेसिडेंट जो है अपनी बिल जो है वो रिटर्न कर देता है रिकंसिडरेशन के लिए पार्लियामेंट की, तो उसको हम कहते हैं कि वो अपनी सस्पेंसिव वीटो पावर यूज करता है. बट द इम्पॉर्टेंट हेयर इज टू रिमेम्बर कि जब रिकंसिडरेशन के बाद बिल दोबारा प्रेसिडेंट के पास आता है, तो इट इज ऑब्लिगेटरी फॉर हिम टू साइन ऑन दैट बिल. ठीक है, then next is when a president neither assents nor returns the bill but simply keeps the bill pending for indefinite period, यानी कि अपनी pocket में डाल के वो भूल जाता है एक तरह से. ठीक है, तो इसका मतलब है कि वो अपनी pocket veto use करता है, ना तो वो अपनी assent देता है ना उसको return करता है reconsideration के लिए. तो इसको अभी तक जो है वो ज्ञानी जैल सिंह ने दो बार pocket veto का इस्तेमाल किया है. first time पेप्सू के time 1966 में जब पंजाब हरियाणा से अलग हुआ था, and second time इंडियन पोस्टल एक्ट की time पे जो था ज्ञानी जैल सिंह ने अपनी पॉकेट विटो का इस्तेमाल किया था. देन ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर ऑफ द प्रेसिडेंट आर डिफाइंड अंडर आर्टिकल 123, एंड इफ वी टॉक अबाउट द ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर्स ऑफ द गवर्नर, तो दैट आर डिफाइंड अंडर आर्टिकल 213. ठीक है, तो ये याद रख लेना. और ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर के रिलेटेड क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं, बिकॉज आपको पता होगा रिसेंटली जो इनकी ऑर्डिनेंस की प्रमल्गेशन है वो बहुत फ्रिक्वेंटली की जा रही है. एंड इवन जो भी प्रेसिडेंट रिटायर होता है वो अपनी रिटायरमेंट में अपनी फेयरवेल पार्टी पे जरूर कह के जाता है कि आप अपनी ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर का, जो प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर है, उसको आप मिसयूज मत करो. ठीक है, अभी अगर आपको याद हो, अगर डीसी वाधवा वर्सेस स्टेट ऑफ बिहार की अगर हम बात करें केस में, तो उसमें देखा गया था कि मतलब इतना ज्यादा ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर का मिसयूज किया गया था, और बिहार गवर्नर ने 1967 से लेके 81 तक अराउंड 256 टाइम जो था वो ऑर्डिनेंस प्रमलगेट किया था.
ठीक है, तो ये एक तरह का मतलब इसको हम कह सकते हैं कलरेबल एक्सरसाइज ऑफ पावर, ठीक है, तो इसका मिसयूज किया था, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है. मतलब जनरली हम ऑर्डिनेंस जो होता है उसको प्रमलगेट करते हैं ड्यूरिंग द टाइम ऑफ एमरजेंसीज, ठीक है, और जब पार्लियामेंट जो होता है वो सेशन में नहीं होता है तो कोई इमरजेंसी होती है तो हमें ऑर्डिनेंस जो है वो इशू कराना पड़ता है, प्रमलगेट कराना पड़ता है. लेकिन अब जो है वो गवर्नमेंट क्या करती है, बिकॉज प्रेसिडेंट भी उनकी अपनी पार्टी का होता है, तो वो अपने प्रोसीजर्स को एक्सपीडिएट करने के लिए जो है वो ऑर्डिनेंस प्रमलगेट करवाते रहते हैं. अगर हम बात करें उसकी, अभी एनिमी एक्ट की बात करें, ठीक है, 1968 वाला, तो उसके रिगार्डिंग भी 5 to 7 टाइम्स जो है वो ऑर्डिनेंस प्रमलगेट हो चुका है. Then next question is maximum life of an ordinance is 6 months plus 6 weeks. ठीक है, तो 6 months generally होता है, ये session time gap होता है, ठीक है, 6 months का, तो उसको include करते हैं. Ordinary जो होता है वो होता है 6 weeks. तो इसके लिए maximum life जो ordinance की हो सकती है that is around 6 months plus 6 weeks. Then completely absolve the guilt of an offender is pardon. ठीक है, तो ये generally अगर हम बात करें गवर्नर की जो judicial powers होती हैं और president की, तो उसमें ये फर्क होता है कि जो court martial जैसा या death punishment है वो सिर्फ president के पास ही authority रहती है माफ करने की, governor के पास नहीं होती है. ठीक है, then उसके बाद next question is temporary suspension of the sentence is reprieve. ठीक है, टेम्परेरी मतलब एक तरह का स्टे जो है वो लग जाता है, इसको हम बोलते हैं रिप्रीव. देन अवॉर्डिंग अ लेसर सेंटेंस ऑन स्पेशल ग्राउंड इज रिस्पाइट. तो रिस्पाइट मतलब एक तरह का आपको रिलीफ मिल जाना, मतलब अगर मान लो ये होता है स्पेशल ग्राउंड्स में, जैसे कोई प्रेग्नेंट है वुमेन, ठीक है, तो उस केस में ये जो है उसका मतलब अमाउंट ऑफ हम कह सकते हैं सेंटेंस उसको रिड्यूस कर दिया जाता है. रिमिशन होता है, सॉरी, हाँ ठीक है, स्पेशल ग्राउंड्स पे उसका अवार्ड जो होता है उसको लेस कर दिया जाता है. देन रिडक्शन इन द अमाउंट ऑफ सेंटेंस विदाउट चेंजिंग इट्स करेक्टर इज रिमिशन. ठीक है, तो इसमें जो होता है अगर हम रिमिशन की बात करें, तो इसमें जैसे मान लो किसी को 10 साल की सजा हुई है, तो उसका जो मतलब सजा है वो कम करके हम 7 साल कर दें या 6 साल कर दें, ठीक है, लेकिन उसका करेक्टर जो है वो चेंज नहीं होगा, वो सेंटेंस मतलब जो भी उसको अवार्ड हुई है उसकी जो नेचर है वो सेम ही रहेगी, अगर रिजिड है तो रिजिड ही रहेगी. ठीक है, देन उसके बाद अगर हम बात करें कॉम्यूटेशन की, तो कॉम्यूटेशन में होता है सब्स्टिट्यूशन ऑफ वन फॉर्म ऑफ पनिशमेंट फॉर अनदर फॉर्म विच इज ऑफ लाइटर करेक्टर. ठीक है, तो अगर हम मान लो कैपिटल पनिशमेंट को रिप्लेस कर दें लाइफ इम्प्रिजनमेंट के साथ, तो ये एक तरह का कॉम्यूटेशन का एग्जाम्पल है. देन उसके बाद है आर्टिकल 352 प्रोवाइड फॉर द पार्ट ऑफ प्रेसिडेंट टू डिक्लेयर नेशनल एमरजेंसी. प्रेसिडेंट कैन मेक प्रोक्लेमेशन ऑफ स्टेट एमरजेंसी अंडर आर्टिकल 356, जिसको हम जनरली प्रेसिडेंट रूल भी बोलते हैं. देन उसके बाद है द प्रेसिडेंट इज वेस्टेड विद द पावर मेक प्रोक्लेमेशन ऑफ फाइनेंशियल एमरजेंसी अंडर आर्टिकल 360. देन उसके बाद है प्रोक्लेमेशन ऑफ एमरजेंसी मस्ट बी अप्रूव्ड बाय पार्लियामेंट विद इन 1 month. ठीक है, तो ये यहाँ पे जरूरी है, आपको याद रखना है. देन उसके बाद विच हु इज द एक्स ऑफिशियो चेयरमैन ऑफ राज्यसभा. तो वाइस प्रेसिडेंट जो होता है ही एक्ट्स एज द एक्स ऑफिशियो चेयरमैन ऑफ राज्यसभा. सीट्स इन द राज्यसभा आर एलोकेटेड एज पर द पॉपुलेशन ऑफ दैट स्टेट. तो ये हमने ऑलरेडी हमने अपनी पॉलिटी की वीडियो में भी इसके ऊपर डिस्कस किया था जब हमने स्केड्यूल्स किए थे. देन उसके बाद अपॉइंटमेंट ऑफ ऑल मिनिस्टर इज मेड बाय द प्रेसिडेंट ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ प्राइम मिनिस्टर. ठीक है, देन उसके बाद है हु वॉज द फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन वॉज द फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. द करंट वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इज वेंकैया नायडू, जो अभी इलेक्ट हुए हैं. देन उसके बाद है फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हु हैज द लॉन्गेस्ट टेन्योर ऑफ 17 ईयर्स एंड डाइड इन हिज ऑफिस वॉज जवाहरलाल नेहरू. देन उसके बाद है ओनली प्राइम मिनिस्टर टू डाई अब्रॉड ड्यूरिंग एन ऑफिशियल टूर वॉज लाल बहादुर शास्त्री. ठीक है, अगर आपको याद हो जब उज्बेकिस्तान में ताशकंद एग्रीमेंट जो था वो साइन हुआ था एनिमी प्रॉपर्टीज को लेके इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तो तब जो था वो लाल बहादुर शास्त्री की उस टाइम में डेथ हुई थी. देन उसके बाद है ओनली प्राइम मिनिस्टर हु डिड नॉट फेस द पार्लियामेंट इज चरण सिंह. तो चरण सिंह का जनरली टेन्योर जो था वो
24 डेज का ही रहा था. उसके बाद जो इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट थी उसकी जो थी वो मतलब उन्होंने विड्रॉ कर ली थी, ठीक है, मतलब मेजोरिटी प्रूफ नहीं कर पाए थे. देन फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर उसके बीच में जो था पार्लियामेंट सेशन हुआ ही नहीं था, तो इसलिए ही डिड नॉट फेस द पार्लियामेंट. द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर जो स्टेप डाउन आफ्टर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वॉज वीपी सिंह. देन फर्स्ट सिख प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया इज मनमोहन सिंह. दे वर्क एज अ टीम एंड सिंक एंड स्विम टूगेदर. दे रेफर्स टू काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. ठीक है, तो ये अंडर आर्टिकल आपने पढ़ा ही होगा, ठीक है, 74 और 75 है, ठीक है. देन उसके बाद है नॉन मेंबर मस्ट बिकम अ मेंबर ऑफ ईदर हाउस विद इन 6 मंथ्स. तो इसके रिगार्डिंग भी एक ऐसा चौधरी केसेस है वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब, तो जिसमें एक बंदा था तेज प्रकाश करके, तो उसको जो था वो जब वो थी अपना क्या उसे कहते हैं एचएस बराड़ थे जब वहां के सीएम, तो उन्होंने इसको तेज प्रकाश को जो था वो नॉन मेंबर था तो उसको हाउस में जगह दे दी लेजिस्लेटिव असेंबली में. तो उसके बाद क्या हुआ कि उसको वो अपनी प्रूफ नहीं कर पाया मेजोरिटी, तो उसको जो था वो मतलब उसके बाद दोबारा वो इलेक्ट नहीं हो सकता था, ठीक है. तो उसके बाद फिर रजिंदर कौर भट्टल आई एज अ सीएम ऑफ पंजाब, तो उन्होंने दोबारा से उस बंदे को अपॉइंट कर लिया. तो देन ही वॉज चैलेंज्ड इन दी सुप्रीम कोर्ट, ठीक है. फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि मतलब कोई भी बंदा जो एक बार अगर वो मेजोरिटी प्रूव नहीं कर पाया तो दोबारा से वो मेंबर नहीं बन सकता है. देन इनफॉर्मल बॉडी कंसिस्टिंग ऑफ प्राइम मिनिस्टर एंड हिज टू और मोर इन्फ्लुएंशियल क्लीग इज नॉन एज किचन कैबिनेट, ठीक है. तो जनरली जो कैबिनेट की अगर हम बात करें उसमें सारी मिनिस्ट्रीज होती हैं, इंपॉर्टेंट डिफेंस मिनिस्ट्री, फाइनेंस मिनिस्ट्री, लेकिन अगर किचन कैबिनेट की बात करें तो ये इनफॉर्मल बॉडी है जिसमें जनरली जितने भी डिसीजन होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर किचन कैबिनेट की हेल्प से ही लेता है, ठीक है. इसमें जो उसके फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, रिलेटिव भी हो सकते हैं, बाकी जो मिनिस्ट्रीज होते हैं पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी भी हो सकता है, ठीक है. Then the authorities to specify as to which caste shall be deemed to be scheduled caste rest with the President, ठीक है. तो जनरली बच्चे यहाँ पे गलती कर देते हैं, वो लिख देते हैं कमीशन ऑफ एससी एंड एसटी और एससी स्केड्यूल ट्राइब, स्केड्यूल कास्ट एंड स्केड्यूल ट्राइब, ठीक है, तो वो गलत हो जाता है. तो ये याद रखना, अथॉरिटी टू स्पेसिफाई एज टू विच कास्ट शैल बी डीम्ड टू स्केड्यूल कास्ट रेस्ट विद द प्रेजिडेंट ओनली. देन द इलेक्शन टू लोकसभा इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी. देन द टर्म ऑफ ऑफिस ऑफ मेंबर ऑफ राज्यसभा शैल बी 6 years. टू बी अ मेंबर ऑफ राज्यसभा अ पर्सन मस्ट नॉट लेस देन 30 years, ठीक है. उसके बाद है द मनी बिल कैन बी इंट्रोड्यूस्ड ओनली इन लोकसभा, अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. देन उसके बाद रेजोल्यूशन फॉर रिमूवल ऑफ वाइस प्रेसिडेंट कैन इनिशिएटेड ओनली इन राज्यसभा, ठीक है, क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट को लोकसभा के साथ कुछ लेना देना ही नहीं है. देन अंडर आर्टिकल 312 ऑल इंडिया सर्विसेज जो हम क्रिएट करते हैं, राज्यसभा बाय स्पेशल मेजोरिटी, राज्यसभा के पास 2 केसेस में एक्सक्लूसिवली स्पेशल मेजोरिटी रहती है जिसमें वो होती है नॉट लेस देन 2/3 ऑफ इट्स मेंबर प्रेजेंट एंड वोटिंग कैन ऑथराइज द पार्लियामेंट टू मेक सच रिकमेंडेशन, ठीक है. तो स्पेशल मेजोरिटी एक तो अंडर आर्टिकल 312 के अंडर रहती है और एक रहती है अंडर आर्टिकल 249. तो बहुत ही आर्टिकल जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. दूसरे आर्टिकल में जो है स्टेट लिस्ट के जो सब्जेक्ट्स होते हैं उसमें पार्लियामेंट कैन मेक लॉ, ठीक है, इन द नेशनल इंटरेस्ट. तो वो अंडर आर्टिकल 249 आता है और अंडर आर्टिकल 312 क्रिएट और अबॉलिश ऑल इंडिया सर्विसेज. Then next question is speaker can resign by addressing his resignation to deputy speaker. और अगर deputy speaker ने अपना resign देना हो तो वो speaker को देता है, ठीक है. Then next is who was the first speaker of Lok Sabha? तो he was G.V. Mavlankar. Then current speaker जो है Lok Sabha के that is Sumitra Mahajan. Then first hour of sitting of the Lok Sabha refers to क्वेश्चन आर, ठीक है. देन उसके बाद है सप्लीमेंट्री क्वेश्चन कैन फॉलो आफ्टर अ स्टार्ट क्वेश्चन. जनरली जो स्टार्ट क्वेश्चन और अनस्टार्ट क्वेश्चन में डिफरेंस होता है कि स्टार्ट क्वेश्चन का आंसर जो होता है वो ओरली देना होता है, इसलिए इसको आगे जो है वो क्वेश्चन फॉलो करते हैं, ठीक है, लोग. और जैसे कोई जवाब दे रहा होता है तो वो आगे जो है लोग भी उसको कॉन्ट्राडिक्ट करने के लिए क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछना शुरू कर देते हैं. देन सप्लीमेंट्री क्वेश्चन जो है अनस्टार्ट क्वेश्चन में फॉलो नहीं होते हैं बिकॉज अनस्टार्ट क्वेश्चन में जो आंसर होता है वो रिटर्न फॉर्म में देना होता है. देन उसके बाद है शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन इज वन दैट इज आस्क्ड बाय गिविंग अ नोटिस ऑफ लेस देन 10 डेज.
The motion if passed, then government must resign from its office. ठीक है, तो no confidence motion अगर government के against pass हो जाती है तो government को जो है वो resign करना पड़ता है. Adjournment motion होती है, it is introduced in the parliament to draw the attention of house to a definite matter of urgent public importance and need support of 50 members to be admitted. ठीक है, तो एक होता है call attention motion, एक होता है adjournment motion. तो दोनों ही same है, दोनों ही मतलब होते हैं generally to draw the attention of house to a definite matter of urgent public importance. But the only difference here is कि in case of adjournment motion, it needs the support of 50 members to be admitted. ठीक है, तो call attention motion में ऐसा कुछ नहीं होता. अगर recently बात करें railway accident पे कितने सारे cases आए, तो उस case में भी call attention motion जो थी वो हो सकती थी. Then question R is also known as interpolation. When the undiscussed clauses are also put to vote along the discussed one, it is referred to as guillotine. तो guillotine क्या था पहले, कि मतलब जैसे कि टाइमिंग जितने टाइम कंस्ट्रेंट रहते थे हाउस में, तो जनरली काफी डिस्कस्ड क्लॉसेज के साथ साथ जो अनडिस्कस्ड मैटर होते थे देवर ऑल्सो पुट टू वोट. ठीक है, जो कि गलत बात थी. विदाउट डिस्कशन यू आर पुटिंग समथिंग टू वोट. ठीक है, तो उस चीज का जो था उसको ओवरकम करने के लिए बाद में पार्लियामेंट्री कमेटीज जो थी वो कॉन्स्टिट्यूट करी गई थी इसी इफेक्ट को ओवरकम करने के लिए. तो इसको बोलते थे गिलेटिन. देन इसके बाद है मनी बिल्स आर कंसिडर्ड एज सच ओनली आफ्टर दे आर सर्टिफाइड एज मनी बिल्स बाय द स्पीकर ऑफ लोकसभा. ठीक है, मनी बिल तभी मनी बिल कहलाएगा जब उसको स्पीकर सर्टिफाई कर देगा कि ये मनी बिल है. देन अंडर आर्टिकल 112 द एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेट बिफोर बोथ द हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूट्स बजट ऑफ द यूनियन गवर्नमेंट. नेक्स्ट क्वेश्चन इज प्रोविजन बाय विच गवर्नमेंट ऑब्टेन्स द वोट ऑफ पार्लियामेंट फ्रॉम अ सम सफिशिएंट टू इनकर एक्सपेंडिचर्स ऑन द वेरियस आइटम्स फॉर अ पार्ट ऑफ द ईयर इज रेफर्ड टू एज वोट ऑन अकाउंट. तो जनरली दो मंथ का ये टाइम होता है जब जनरली जब तक बजट पास नहीं हो जाता तो गवर्नमेंट को अपने एक्सपेंडिचर जो होते हैं वो पूरे करने होते हैं, तो वोट ऑन अकाउंट जो है वो पास किया जाता है. देन द बिल विच इंटेंड्स टू गिव अथॉरिटी टू गवर्नमेंट टू इनकर एक्सपेंडिचर फ्रॉम एंड आउट ऑफ द कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया इज एप्रोप्रिएशन बिल. ठीक है, तो जब कोई भी खर्चा हमने कंसोलिडेटेड फंड से करना है तो उसके लिए जो है वो एप्रोप्रिएशन बिल जो है वो प्लेस किया जाता है. अ मनी बिल मस्ट बी पास बाय अपर हाउस विद इन अ पीरियड ऑफ 14 डेज. Then next question is motion of confidence is moved by council of minister whereas motion of no confidence is moved by opposition. Obviously अगर कोई satisfied नहीं है ruling government से तो उसको उसके against no confidence motion opposition ही place करेगी. Then quorum of Rajya Sabha and Lok Sabha is 1/10 of the टोटल मेंबरशिप. तो कोरम क्या होता है, कोरम जनरली होता है नंबर ऑफ मेंबर्स विच आर रिक्वायर्ड टू प्रेजेंट टू कंडक्ट द मीटिंग ऑफ द हाउसेस. ठीक है, तो वो होता है जनरली 1/10 ऑफ द टोटल मेंबरशिप. देन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल मस्ट बी पास बाय ईच हाउस ऑफ द पार्लियामेंट सेपरेटली बाय स्पेशल मेजोरिटी. ठीक है, तो दोनों ही हाउसेज में 2/3 ऑफ द मेंबर प्रेजिडेंट वोटिंग की मेजोरिटी जो है वो होनी चाहिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को पास कराने के लिए. Then function of committee on public undertaking is to examine the reports and accounts of public undertakings. Which committee regulates the programs and timetable of the house? So business advisory committee jo hoti hai, it regulates the program and timetable of the house. The chief minister of the state is appointed by the governor and the chairman and member of state public service commission are appointed by governor of that state. Basically governor jo hota hai usko bhi baad mein ek committee constitute hoti hai, jaise usme chief minister hi act as the head of the committee. theek hai, aur uske baad usme hota hai ek speaker hota hai assembly ka, agar hum state ki baat kare. theek hai, then uske baad usme hota hai minister होम मिनिस्ट्री लेवल का, फिर उसके बाद उसमें होता है लीडर ऑफ ऑपोजिशन. तो वो कमेटी की रिकमेंडेशन के ऊपर ही जो गवर्नर है वो चेयरमैन या मेंबर ऑफ स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन को अपॉइंट करता है. ठीक है, तो रिसेंटली पंजाब में इस चीज का वॉयलेशन हुआ था जब उन्होंने स्टेट राइट्स कमीशन, स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन, क्योंकि उसका भी सेम प्रोसीजर होता है, तो उसमें जो था वो उन्होंने अपॉइंटमेंट की थी इकबाल अहमद अंसारी की. ठीक है, तो उसमें उन्होंने जो था वो लीडर ऑफ ऑपोजिशन, क्योंकि तब थे वो अपना एचएस स्कूल का, तो वो क्योंकि वेकेट कर चुके थे अपनी सीट, तो उनकी एब्सेंस में ही उन्होंने जो थी वो अपॉइंटमेंट की थी. ठीक है, तो जब ऐसे कोई न्यूज रहती है तो वो क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं. देन प्रेजिडेंट कंसर्न्स द गवर्नर इन द अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस ऑफ हाई कोर्ट.
ठीक है, गवर्नर होल्ड्स द ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट, ठीक है, तो प्रेसिडेंट मतलब गवर्नर जो होता है एक तरह का माना जाता है कि वो सेंट्रल गवर्नमेंट का एजेंट है, नुमाइंदा है, और वो जो है वो किसी गवर्नमेंट को अकाउंटेबल नहीं होता, ही इज अकाउंटेबल टू द प्रेसिडेंट बिकॉज ही होल्ड्स द ऑफिस ड्यूरिंग द प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट. So next question is, it was made possible to appoint a single person as a governor of two or more states by 7th Constitutional Amendment Act 1956. Okay. Then who recommends to the parliament for the abolition of legislative council in the state? The legislative assembly of the concerned state. Okay. अगर मतलब किसी state को लगता है कि अब हमारी जो state है वो legislative assembly से ही manage हो जाएगी, क्योंकि generally जिन states का area बड़ा होता है वहाँ पे ही legislative councils होती हैं, ठीक है, तो उस case में legislative assembly जो है वो parliament को recommend कर सकती है कि आप legislative council को खत्म करने की मतलब उसको अबॉलिश कर दो. देन उसके बाद है प्रोसीजर फॉर क्रिएशन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल इन द स्टेट हैज बीन डिस्क्राइब्ड इन विच आर्टिकल, दैट इज आर्टिकल 169. मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट वाज फर्स्ट टाइम यूज्ड इन 1962. डिवीजन ऑफ पावर, इंडिपेंडेंट जुडिशरी, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस फेडरलिज्म, ठीक है, इन आर पॉलिटी वीडियो, ठीक है, जिन्होंने नहीं देखी है वो एक बार देख लेना. So these are the characteristics of federalism. Next is special status of Jammu and Kashmir implies the state has a separate constitution. Okay. Then who remains in the office as long as the president of India wishes? So governor, जैसे कि मैंने आपको बताया, he holds the office during the pleasure of the president. Then next is who possesses executive, legislative and judicial power analogous to the president? So governor के पास सेम एक तरह की जो है वो पावर्स रहती हैं, एग्जीक्यूटिव की भी, लेजिस्लेटिव की भी, ठीक है, जुडिशियल पावर्स भी, जैसे वो क्या उसे कहते हैं जो होती है पार्डन की पावर्स होती हैं, ठीक है, तो वो सेम ही होती हैं, सिर्फ उसमें कोर्ट मार्शल और डेथ सेंटेंस की जो है वो डिफरेंस रहता है. देन उसके बाद है मिलिट्री पावर्स ओनली इंजॉयड बाय द प्रेजिडेंट बट नॉट द गवर्नर, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में सेकंड क्वेश्चन था आई थिंक जिसमें बताया था सुप्रीम कमांड ऑफ द डिफेंस फोर्सेज लाइज विद द प्रेसिडेंट ओनली. देन हु डिटरमिन्स द स्ट्रेंथ ऑफ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट लेजिस्लेचर, तो ये डिसाइड करता है चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट. देन द स्टेट इन इंडिया कैन बोरो फ्रॉम द मार्केट ओनली विद द कंसेंट ऑफ द सेंटर, ठीक है, तो अभी रिसेंटली ये न्यूज में भी रहा था कि स्टेट्स चाहती हैं कि वो अपनी ही मर्जी से जो है वो कहीं से वो बोरो कर सकते हैं, लाइक इंटरनेशनल कोई भी जो होती है फंड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, तो इस चीज के ऊपर भी न्यूज में ये हाईलाइटेड था, बट फॉर द टाइम बींग इट इज ओनली विद द कंसेंट ऑफ सेंटर. देन चेयरमैन ऑफ द पब्लिक अकाउंट कमेटी इज अपॉइंटेड फ्रॉम द ऑपोजिशन, ठीक है, तो ये आई थिंक 1965 टू 67 के बीच में ये चीज हुई थी कि जो पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन होगा वो ऑपोजिशन से ही होगा. द पब्लिक अकाउंट कमेटी वॉज सेट अप ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ कृष्ण मेनन कमेटी. मेंबर्स ऑफ राज्यसभा आर एसोसिएटेड विद ऑल द कमेटीज एक्सेप्ट द एस्टिमेट्स कमेटी, ठीक है. देन उसके बाद है जनरली जो रेशियो रहती है ये 2:1 रहती है, ठीक है, राज्यसभा और लोकसभा में, लेकिन इफ वी टॉक अबाउट द एस्टिमेट कमेटी तो उसमें जो होते हैं वो नहीं होते हैं राज्यसभा के मेंबर. देन आर्टिकल 266 प्रोवाइड्स फॉर द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया. नेक्स्ट इज द चेयरमैन ऑफ ऑल द कमेटीज एक्सेप्ट ऑन द सैलरीज ऑफ एमपीज आर अपॉइंटेड बाय द स्पीकर, तो स्पीकर ही यहाँ पे जो है वो एक्स ऑफिशियल चेयरमैन जो है वो एक्ट करता है कमेटीज का, एंड फ्रॉम अमंग द मेंबर्स ही वो जो है वो अपॉइंट कर लेता है चेयरमैन कमेटीज के. देन एट प्रेजेंट सुप्रीम कोर्ट की जो स्ट्रेंथ है वो है 31 जजेस इंक्लूडिंग 1 चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एंड 30 जजेस. द मिनिमम एज फॉर अपॉइंटमेंट एज अ जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट इज द कॉन्स्टिट्यूशन डज नॉट प्रोवाइड मिनिमम एज फॉर अपॉइंटमेंट एज अ जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, ठीक है. देन उसके बाद है द ओनली वुमेन जज अगेंस्ट होम इम्पीचमेंट वॉज इनिशिएटेड बट शी रिजाइंड, ठीक है, तो इन्होंने इनके अगेंस्ट इम्पीचमेंट स्टार्ट हुई थी लेकिन इन्होंने जो था उससे पहले ही जो था वो अपना रिजाइन दे दिया था, जस्टिस सुमित्रा सेन. तो इससे पहले एक रामास्वामी करके भी थे जस्टिस रामास्वामी, तो उनके अगेंस्ट भी इम्पीचमेंट स्टार्ट हुई थी, लेकिन हमारे यहाँ पे है कि कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन के अकॉर्डिंगली कि अगर इम्पीचमेंट स्टार्ट हुई है तो उसी सेशन के दौरान ही वो स्टार्ट होगी और उसी सेशन के दौरान पूरा रिमूवल का प्रोसेस जो है वो किया जाएगा. लेकिन अगर हम बात करें सेशन की तो सेशन में और ही कितने सारे काम जो है वो इकट्ठे हुए रहते हैं, तो गवर्नमेंट जो है इन चीजों के ऊपर थोड़ा सा उनका ध्यान कम रहता है, तो इसकी वजह से सो फार कोई भी जो है वो इम्पीचमेंट नहीं हो पाई है. इवन जस्टिस रामास्वामी के केस में भी वो नहीं हो पाई थी, ठीक है.
देन इसके बाद द एक्सक्लूसिव स्पेशल पावर्स ऑफ राज्यसभा डिफाइंड अंडर आर्टिकल 249 एंड आर्टिकल 312. जैसे कि मैंने आपको बताया अंडर आर्टिकल 249 पार्लियामेंट हैज द पावर टू मेक लॉज इन द स्टेट लिस्ट, ठीक है, ऑन द स्टेट लिस्ट इन द नेशनल इंटरेस्ट. और आर्टिकल 312 में क्रिएशन एंड एबोलिशन ऑफ ऑल इंडिया सर्विसेज. देन इसके बाद सुप्रीम कोर्ट हैज ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन टू डिसाइड ऑन द डिस्प्यूट्स बिटवीन यूनियन एंड एनी स्टेट और मोर स्टेट और बिटवीन स्टेट्स एंड स्टेट, ठीक है. स्टेट एंड स्टेट के बीच में कोई डिस्प्यूट हो जाता है, ये यूनियन के और स्टेट के बीच में कोई डिस्प्यूट हो जाता है, या फिर यूनियन या एक से दो या दो से ज्यादा स्टेट्स के बीच में कोई डिस्प्यूट हो जाता है, तो उस चीज को जो है वो सुप्रीम कोर्ट अपनी ज्यूरिसडिक्शन के अंडर लेती है अंडर आर्टिकल 131. Then Constitution authorizes the President to seek the opinion of Supreme Court only if he seeks such advice. ठीक है, under Article 143 है ये. और President की जो भी Supreme Court President को advice देती है, that is not binding on the President. ठीक है. At present the number of high courts in India are 24. तो जैसे कि आपको पता है generally काफी जो states हैं उनके common है high courts. अगर हम Punjab and Haryana की ही बात करें तो common उनका Punjab and Haryana high court है. Then which is the only UT that has a high court of its own? Delhi. Since 1966, the writ jurisdiction of a high court is broader than the Supreme Court. ठीक है, तो generally Supreme Court की अगर हम बात करें तो वहाँ पे जो writs होती हैं, तो writs मैं यहाँ पे discuss नहीं करूँगी, because मैंने जो अपनी पिछली questions वाली video थी 145 questions की, तो उसमें पांचों ही writs जो हैं वो discuss करी हैं detail में, तो आप उसमें देख लेना. तो जनरली सुप्रीम कोर्ट में क्या होता है कि जो रिट्स रहती हैं फंडामेंटल राइट्स को अगर उनकी वायोलेशन होती है तो उसके रिगार्डिंग रहती हैं, ठीक है. लेकिन अगर हम बात करें हाई कोर्ट की रिट ज्यूरिसडिक्शन की, तो उसमें हर तरह के केसेस अगर लीगल राइट्स भी आपकी वायोलेट होती हैं तो वो भी इसमें जो है वो देखी जाती हैं. तो इसलिए हाई कोर्ट की रिट ज्यूरिसडिक्शन जो है वो हमेशा ब्रॉडर रहती है सुप्रीम कोर्ट से. द फर्स्ट लोक अदालत वॉज हेल्ड इन गुजरात इन ऑन 14th March 1982, ठीक है. तो लोक अदालत जो थी वो बेसिकली जो जैसे मैरिटल डिस्प्यूट्स होते हैं या प्रॉपर्टी रिलेटेड डिस्प्यूट्स होते हैं जिसमें लोग जो है वो कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार रहते हैं, तो उसके लिए जो था वो लोक अदालत सेटअप की गई थी, ठीक है. देन लोक अदालत सेटल डिस्प्यूट्स थ्रू कॉन्सिलेशन एंड कॉम्प्रोमाइज. द डोमेन ऑफ ज्यूरिसडिक्शन ऑफ न्याय पंचायत इज लिमिटेड टू 4 to 5 विलेजेस ओनली. द नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स इन द यूनियन लिस्ट आर 99. करंटली अगर हम बात करें नंबर ऑफ सब्जेक्ट्स इन द स्टेट लिस्ट आर 61, ठीक है. तो पहले यहाँ पे स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट्स जो थे वो 66 थे. लेटर ऑन 5 सब्जेक्ट्स जो थे दैट वर ट्रांसफर टू कॉन्करेंट लिस्ट. तो कॉन्करेंट लिस्ट में पहले 47 थे, अब 52 हो गए हैं, ठीक है. और जो ट्रांसफर हो जाते हैं सब्जेक्ट्स उनको हम ट्रांसफर सब्जेक्ट्स बोलते हैं. लाइक एजुकेशन की अगर हम बात करें, देन पार्ट 7 अंडर आर्टिकल 238 विच डील्स विद प्रोविंशियल स्टेट था, इट वॉज रिपील्ड बाय 7th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1956, ठीक है. तो जनरली आपको पता होगा ड्यूरिंग द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस तो पार्ट ए पार्ट बी पार्ट सी पार्ट डी में स्टेट्स को डिवाइड किया गया था, तो इस चीज से वो खत्म किया था. देन पार्ट 8 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन डील्स विद यूनियन टेरिटरीज. नेक्स्ट इज विच स्टेट वॉज द फर्स्ट टू इंट्रोड्यूस पंचायती राज, तो इट वॉज राजस्थान इन 1959 और जवाहरलाल नेहरू ने इसका इनॉग्रेशन किया था. 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1992 प्रोवाइड्स फॉर रिजर्वेशन ऑफ सीट फॉर वुमेन इन एवरी पंचायत फॉर नॉट लेस देन 33%. देन नेक्स्ट इज इफ अ पंचायत इज डिसॉल्व तो फ्रेश इलेक्शन जो होंगी इट मस्ट टेक प्लेस विद इन द 6 months. देन सुपरिटेंडेंस डायरेक्शन एंड कंट्रोल ऑफ इलेक्शन ऑफ पंचायत शेल बी वेस्टेड विद स्टेट इलेक्शन कमीशन, ठीक है. पंचायत की जो इलेक्शन होंगी दैट विल बी वेस्टेड अंडर स्टेट इलेक्शन कमीशन. अंडर विच पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन ऑफ म्यूनिसपैलिटीज मैंशन दैट इज पार्ट 9A. अंडर विच आर्टिकल हैज मनरेगा बीन ब्रॉट, आर्टिकल 43 जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी है जिसमें वर्कर पार्टिसिपेशन इन इंडस्ट्रीज के बारे में मैंशन किया गया है, ठीक है. देन विच अमेंडमेंट गेव कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस टू पंचायती राज इन इंडिया, दैट इज 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1992. देन नेक्स्ट क्वेश्चन इज के संथानन कमेटी वॉज अपॉइंटेड इन 1963 टू लुक इन टू द फाइनेंशियल इश्यूज ऑफ पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, ठीक है. देन उसके बाद एल एम सिंघवी कमेटी वॉज अगेन अपॉइंटेड इन 1986 ऑन रिवाइटलाइजेशन ऑफ पंचायती राज. तो अगर आप देखो यहाँ पे 1963 में उन्होंने के संथानन कमेटी जो थी वो इंट्रोड्यूस की थी
पंचायती राज इंस्टीट्यूट के लिए और इंस्टीट्यूशंस के लिए, और फिर दोबारा से एलएम सिंघवी कमेटी जो थी 1986 में रिवाइटलाइजेशन ऑफ पंचायती राज के लिए एस्टेब्लिश हुई थी, बिकॉज उसको अराउंड 20 ईयर्स होने वाले थे. तो इस बीच में जो भी चेंजेस हुई थी पोलिटिकल इकोनॉमिक सिनेरियो में, तो उसके रिगार्डिंग इस कमेटी को जो था वो कॉन्स्टिट्यूट करा गया था. द 11th स्केड्यूल कंटेन्स 29 फंक्शनल आइटम्स, जिसमें पंचायत जो है मतलब सब्जेक्ट लिस्ट होती है इनकी भी, जिसमें जो है वो पंचायत की यूरिस्डिक्शन के अंडर आती हैं. 12th स्केड्यूल कंटेन 18 फंक्शनल आइटम्स प्लेस विद इन द परव्यू ऑफ म्युनिसिपैलिटीज. देन 12th स्केड्यूल वॉज एडेड टू कॉन्स्टिट्यूशन बाय 74th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1992. देन हु इज नोन एज फादर ऑफ लोकल गवर्नमेंट, दैट इज लॉर्ड रायपन. अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. Then, where was the first municipal corporation set up in India? So, that was set up in Madras. Mobile court का मतलब होता है court set up in vehicle. तो जैसे rural areas में छोटे मोटे disputes को लेके जो है वो मतलब अगर किसी ने कोई मतलब like एक तरह का, क्योंकि जो courts होती हैं जहाँ जो judges होते हैं उनको sui moto action वो ले सकते हैं किसी की ऊपर, तो इसको था कि मतलब अपने जो governance थी उसको good करने के लिए एक तरह से जो mobile court थे वो initiate किए गए थे. Then who was the CJI, that is Chief Justice of India, when public interest litigation introduced to Indian judicial system? So PN Bhagwati jo the, that was the Chief Justice of India, jab PIL jo thi wo introduced hui thi Indian judicial system mein. Lok Adalats are governed by Legal Services Authorities Act 1987. Next question is, assessment of burden on courts over extra cases and expenditure required for adjudication of such cases comes under judicial impact assessment. ठीक है कि जैसे अभी recently अगर हम बात करें, हमारे यहाँ पे number of cases की pendency बहुत ज़्यादा increase हो रही है, ठीक है, तो generally हम इस चीज़ को अगर proper तरीके से analyze करें कि burden कितना है judiciary पे और उसके ऊपर कितना ज़्यादा उनका expenditure आ रहा है, तो उस चीज़ को हम बोलते हैं judicial impact assessment. तो अभी हम judicial impact assessment में lack कर रहे हैं. Then part 11 of the constitution deals with center-state relations. Next is, power of parliament to legislate with respect to a matter in the state list in national interest is given under article 249. जैसे कि मैंने आपको बताया है कि ये भी एक exclusive power है राज्यसभा की, special majority as far as is concerned. Residuary powers vest with the union government. ठीक है, तो जो subjects होते हैं जो concurrent list में होते हैं, कुछ state list में होते हैं, कुछ union list में होते हैं, कुछ किसी भी list के अंदर नहीं आते हैं, तो उसको हम बोलते हैं residuary subjects. ठीक है, तो वो उनके ऊपर जो law होता है वो parliament बनाती है. ठीक है, so the residuary powers vest with the union government. Union government can make international agreements under 253 without the consent of state. ठीक है, with और without दोनों ही हैं, लेकिन without अगर आता है तो without the consent of state भी वो international treaties जो है वो कर सकती हैं union government under article 253. article 28 deals with finance, article 280 आना है यहाँ पे. ठीक है, मैंने zero नहीं लिखा है, please mention इसको याद रख लेना. ठीक है, article 280 deals with finance commission. Then custom and excise duty vest with union government, sales tax and entertainment tax vest with state government. तो ये जितने भी excise duty, stamp duty, sales tax, entertainment tax किसके अंदर आते हैं, तो ये हमेशा ही important रहता है. सरकारिया कमीशन वॉज सेटअप इन 1983 टू एग्जामिन रिलेशंस एंड बैलेंस ऑफ पावर बिटवीन सेंटर एंड स्टेट. बेसिकली सेंटर स्टेट रिलेशंस के ऊपर सरकारिया कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया गया था 1983 में. एंड उसके बाद अगेन एमएम पंछी कमीशन जो था 2007 में दोबारा से इंट्रोड्यूस किया गया था सेंटर स्टेट रिलेशंस में. ठीक है, क्योंकि उस चीज को भी काफी टाइम हो चुका था. देन पार्लियामेंट इंजॉयज रेजिडरी पावर्स ऑफ टैक्सेशन अंडर आर्टिकल 248. ठीक है, देन उसके बाद है, विच आर्टिकल एम्पावर्स दी पार्लियामेंट टू मेक लॉज फॉर एडजुडिकेशन ऑफ इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट, दैट इज अंडर आर्टिकल 262, जिसमें स्टेट इंटर स्टेट वाटर ट्रिब्यूनल्स भी जो है वो एस्टेब्लिश होती हैं. देन द आइडिया ऑफ क्रिएशन ऑफ जोनल काउंसिल वॉज फर्स्ट मूटेड बाय जवाहरलाल नेहरू इन 1956. अगेन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. द पर्पज ऑफ क्रिएशन ऑफ जोनल काउंसिल वॉज टू डिवेल्प द हैबिट ऑफ कोऑपरेटिव वर्किंग अमंग स्टेट. मतलब कि अगर हम नेशनल इंटेग्रेशन की बात करें तो मेन पर्पस जोनल काउंसिल का यही था. जोनल काउंसिल्स हैव बीन सेट अप बाय द स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1956. द इंटरस्टेट काउंसिल कंसिस्ट ऑफ प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर ऑफ ऑल स्टेट, चीफ मिनिस्टर ऑफ यूनियन टेरिटरीज विद लेजिस्लेचर्स. अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट.
Then which article empowers the parliament to amend the constitution and its procedure? That is Article 368. Anti-defection law was introduced in the 10th schedule by 52nd Constitutional Amendment Act 1985. So here both schedule as well as amendment is important. ठीक है, दोनों ही याद रखना. 10th schedule से add हुआ था anti-defection law and 52nd Constitutional Amendment 1985. The constitutional amendment bill must be passed in each house by special majority. Next is the procedure of constitutional amendment is given in part 20 of the constitution. When the name of the state is changed or new state is created, the parliament amend the constitution by simple majority as under article 107 and 108. ठीक है, joint sessions के through. उड़िया वॉज सब्स्टिट्यूटेड एज उड़िया बाई 96th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2011. द साइज ऑफ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर वॉज रिस्ट्रिक्टेड टू 15% ऑफ लेजिस्लेटिव मेंबर्स बाई 91st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2004. ठीक है, और दिल्ली के केस में ये 10% है एंड दैट वॉज डन बाई 69th अमेंडमेंट. विच अमेंडमेंट इज नोन एज मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया? क्योंकि बहुत ज्यादा अमेंडमेंट्स हुई थी 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 से, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. द 9th स्केड्यूल वाज एडेड बाय 1st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1951. ठीक है, जिसमें कुछ प्रोविजंस जो है उसको जुडिशियल रिव्यू से बाहर रखा जाता है, लाइक इफ वी टॉक अबाउट लैंड रिफॉर्म्स. ठीक है, देन उसके बाद द प्रेजिडेंट असेंट टू कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इज ऑब्लिगेटरी. ठीक है, तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को जो प्रेजिडेंट की असेंट होती है वो उसके ऊपर बाइंडिंग होती है, उसमें वो देनी ही पड़ती है. ठीक है, ऑब्लिगेटरी रहती है. स्पेशल प्रोविजन विद रिस्पेक्ट टू दिल्ली आर स्टेटेड अंडर आर्टिकल 239 AA. दिल्ली वॉज डिक्लेयर्ड नेशनल कैपिटल टेरिटरी ऑफ दिल्ली बाई 69th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1991. पुडुचेरी वॉज अर्लियर अ फ्रेंच कॉलोनी. ठीक है, देन उसके बाद है पार्ट 10, दैट इज आर्टिकल 244 डील्स विद स्केड्यूल एंड ट्राइबल एरिया. 6th स्केड्यूल डील्स विद द कंट्रोल एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ विच ट्राइबल एरिया? दैट इज असम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम. ठीक है, तो जनरली 5th स्केड्यूल की अगर हम बात करें तो उसमें भी कंट्रोल एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ट्राइबल एरियाज रहता है, बट इन जो ये वाली जो स्टेट्स थी इनको सेपरेटली 6th स्केड्यूल के अंडर इसलिए रखा गया बिकॉज इसमें जो था ट्राइबल पॉपुलेशन बहुत ज्यादा थी. Then the provision of tribal advisory council is given in 5th schedule, क्योंकि उसमें ही ज्यादा सबसे पहले mention किया गया था control and administration of tribal states. ठीक है, then tribal area of Dhar lies in Madhya Pradesh, Dadra and Nagar Haveli, Goa, Daman and Diu were earlier Portuguese colonies. ठीक है, देन इसके बाद है झूम होता है शिफ्टिंग कल्टीवेशन. ये ट्राइब्स जो होती हैं इसको शिफ्टिंग कल्टीवेशन को वो झूम बोलती हैं. प्रेसिडेंट अपॉइंट्स एडमिनिस्ट्रेटर फॉर एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ यूनियन टेरिटरीज इज कॉल्ड एज लेफ्टिनेंट गवर्नर इन दिल्ली, पुडुचेरी एंड अंडेमान एंड निकोबार. ठीक है, तो इफ वी टॉक अबाउट दादरा एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव, चंडीगढ़, तो वहां पे जो है एडमिनिस्ट्रेटर को एडमिनिस्ट्रेटर ही बोला जाता है. एंड इन केस ऑफ चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेटर को एडमिनिस्ट्रेटर भी बोलते हैं और उसको चीफ कमिश्नर भी बोलते हैं. ठीक है, लेकिन इफ वी टॉक अबाउट दिल्ली, पुडुचेरी एंड अंडेमान निकोबार आइलैंड, तो उसमें एडमिनिस्ट्रेटर को जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर बोलते हैं. देन हु इज कंसिडर्ड एज द गार्डियन ऑफ पब्लिक पर्स? तो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया, दैट इज कैग, को बोला जाता है गार्डियन ऑफ पब्लिक पर्स बिकॉज वो हमारे जितने भी पब्लिक अकाउंट्स होते हैं, कंसोलिडेटेड फंड है उनका सबका जो है वो ऑडिटिंग करता है. कैग कैन रिजाइन एट एनी टाइम बाय सबमिटिंग हिज रेजिग्नेशन टू प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया. कैग इज अपॉइंटेड फॉर अ फिक्स टेन्योर एंड कैन बी रिमूव्ड इन द मैनर एज द जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट आर रिमूव्ड. ठीक है, रिमूवल प्रोसीजर ऑफ कैग कैन बी इनिशिएटेड इन ईदर हाउस ऑफ पार्लियामेंट. ठीक है, और इसका भी सेम ही है कि एक ही सेशन में जो है वो कैग को रिमूव करना होता है और उसी में ही प्रोसीडिंग्स इनिशिएट करो, उसी में रिमूवल करो, इसीलिए इनकी रिमूवल जो है वो थोड़ी टफ रहती है. रिसेंट अपॉइंटमेंट, द रिसेंटली अपॉइंटेड कैग ऑफ इंडिया इज राजीव महर्षि. ठीक है, शशिकांत शर्मा को इन्होंने किया है सक्सीड. हु इज द करंट चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया? दैट इज अचल कुमार ज्योति. ठीक है, तो पहले अभी इसके था चीफ इलेक्शन कमिश्नर, सॉरी आई फॉरगॉट. ठीक है, तो अभी जो रिसेंटली है वही आपको याद रखने हैं, तो वही याद रख लो, अचल कुमार ज्योति. करंट चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इज दीपक मिश्रा. ठीक है, जेएस खैर को इन्होंने सक्सीड किया. हु वॉज द फर्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया? तो दैट इज सुकुमार सेन.
in which general election Congress party lost majority in parliament for the first time, so that is 1977. Okay, then iske baad hai वोटर्स डे सेलिब्रेटेड ऑन 25th January. ठीक है, तो चरण सिंह ने जब वो अपॉइंट हुए थे तो उस टाइम में क्या उसे कहते हैं, तभी जो था वो जो जनरल इलेक्शंस में कांग्रेस थी वो अपनी मेजोरिटी प्रूव नहीं कर पाई थी. फर्स्ट लोकसभा इलेक्शंस टुक प्लेस इन 1951 to 52. पोलिटिकल पार्टीज इन इंडिया रिकॉग्नाइज बाय इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया. देन मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट वॉज फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस्ड इन 1971. Then, which is an extra constitutional growth in Indian democracy, that is political parties. ठीक है, तो political parties को माना जाता है, they are the, because they are not mentioned under constitution, so they are extra constitutional and extra constitutional की growth in Indian democracy, that is related to political parties. Election commission is constituted under article 324. National commission for women was established by गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन 1992. ठीक है, इसलिए इसको जो है ये स्टेचुटरी बॉडी है, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन अगेंस्ट अ स्टेचुटरी बॉडी, बिकॉज इट वॉज सेटअप इन 1993 अंडर प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स एक्ट 1993 आना था यहाँ पे. ठीक है, संथानन कमीशन इन 1964 रिकमेंडेड द सेटअप ऑफ सेंट्रल विजिलेंस कमीशन. तो ये संथानन कमीशन जो था प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1964 के अंडर ये इन्होंने अपनी रिकमेंडेशन दी थी टू एस्टेब्लिश सेंट्रल विजिलेंस कमीशन. गैरी मेंटरिंग इज टर्म यूज फॉर डेलिब्रेट डिलिमिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसीज. ठीक है, तो एक होता है डिलिमिटेशन कॉन्स्टिट्यूएंसीज की जो जनरली करते हैं हम, ठीक है, पॉपुलेशन के हिसाब से. तो डेलिब्रेटली अगर कई बार क्या होता है मेंडरिंग, आपने रिवर्स के भी पढ़ा होगा, रिवर्स जो मेंडर करते हैं, ट्विस्ट एंड टर्न्स होते हैं, तो गैरी मेंडरिंग बेसिकली जो होता है कि उसमें डिलिमिटेशन जो है जानबूझ के गलत की जाती है. लाइक अगर मान लो कोई स्टेट है तो उसमें किसी ऐसी पार्टी का रूल चल रहा है कि जो लाइक प्रो मुस्लिम है, ठीक है, तो वो उसमें जो है वो मुस्लिम्स की कॉन्स्टिट्यूएंसीज को जानबूझ के बढ़ा देती हैं. ठीक है, तो उसको बोलते हैं गेरीमेंडरिंग. सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन अंडर आरटीआई एक्ट 2005 शेल कंसिस्ट ऑफ चीफ इन्फॉर्मेशन कमिश्नर, सच नंबर ऑफ चीफ इन्फॉर्मेशन कमिश्नर्स नॉट एक्सीडिंग 10 एज मे बी डीम नेसेसरी. Then which institution serves as think tank of government of India, that is Niti Aayog. Who is the ex officio chairman of Niti Aayog, that is Prime Minister of India. What is Jandoot project, so ye e-governance project hai Madhya Pradesh mein. ठीक है, देन उसके बाद है कॉम्पैक्ट 2020, ये ई गवर्नेंस प्रोजेक्ट है आंध्र प्रदेश का. देन 50% ऑफ मेंबर्स ऑफ लोकपाल बिल शैल बी जुडिशियल एंड 50% मस्ट बी एससी एसटी ओबीसी माइनॉरिटीज एंड वुमेन. ठीक है, देन उसके बाद है हु वाज द फर्स्ट अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, दैट इज एमसी स्टालवर्ट इन 1955, जब अटॉर्नी जनरल फर्स्ट लॉ ऑफिसर जो था वो कॉन्स्टिट्यूट करा गया था. द लास्ट सेशन ऑफ एग्जिस्टिंग लोकसभा विच इज हेल्ड आफ्टर अ न्यू लोकसभा हैज बीन इलेक्टेड इज नोन एज लेम डक सेशन. ठीक है, तो जो लास्ट लोकसभा का सेशन होता है उसको लेम डक सेशन बोला जाता है, जनरली जब नई वाली लोकसभा जो है वो इलेक्ट हो जाती है आफ्टर द जनरल इलेक्शन. How much is the term of Chief Election Commissioner of India, that is 6 years or till 65, whichever is earlier. Who is the chairman of 14th Finance Commission, that is YV Reddy currently. When and where was the first High Court established, that is 1862 at Kolkata. The national song Vande Mataram is a poem from Bankim Chandra Chattopadhyay's novel Anand Math. ठीक है, the national anthem Jan Gan Man was composed by Rabindranath Tagore originally in Bengali. Next is the playing time of full version of national anthem is 52 seconds. National anthem was first sung in 1911 at Calcutta session of Indian National Congress. Very important. National emblem is taken from Sarnath loin capital of Ashoka. Then word Satyamev Jayate is taken from Mundaka Upanishad. ठीक है, then national flag was adopted by Constituent Assembly on 22nd July 1947. Ratio of length is to width of flag is 3:2. National flag song of India is Hind Desh Ka Pyara Jhanda. ठीक है, आपने दूरदर्शन में काफी बार सुना भी होगा ये शायद. नेशनल एक्वेटिक एनिमल इंडिया का है रिवर डॉल्फिन, जिसका साइंटिफिक नेम है प्लेंटेसिटा गैंगेटिका. नेशनल रिवर ऑफ इंडिया इज गंगा.
गंगा का अगर आप तो आपको पता ही, गंगा एक पूरे वर्ल्ड में एक ऐसा रिवर है जिसका पानी इतना प्योर है कि वो कभी भी खराब नहीं होता है, अनलेस अनलेस वो पोल्यूटेड ना हो, ठीक है। आप उसको कितने ही सालों तक रख रखो, आप ऑर्डिनरी किसी पानी को ग्लास में रख दो, 3-4 दिन के बाद आप देखो उसके ऊपर फंगस आ जाती है ना। बट अगर आप गंगा का पानी रख के देख लो कितने ही दिन तक वो ऐसे ही रखा है, ठीक है, वो मतलब पड़ा रहे, उसको कुछ नहीं होगा, खराब नहीं होगा। बहुत सारे साइंटिस्ट उसके ऊपर सर्च भी कर चुके हैं लेकिन कुछ भी वो प्रूव नहीं कर पाए हैं, ठीक है। कुछ कुछ कह देते हैं ये यहाँ से आ रही है, मेटामॉर्फिक इग्नियस, ये वो रॉक्स, बट कुछ भी अभी तक जो है वो मतलब इसको पता ही नहीं कर पाया कोई कि क्या है इसके पानी में ऐसा खास कि इतना ज्यादा मतलब प्योर है ना। और एक मैंने आपको बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना था यहाँ पे, आई फॉरगेट, चलो हम जब पॉलिटी डिस्कस करेंगे तो करेंगे, तब बताऊंगी। द नेशनल हेरिटेज एनिमल ऑफ इंडिया इज एलिफेंट एंड इट वॉज डिक्लेयर्ड ऑन 13th October 2010, ठीक है। तो याद रखना नेशनल हेरिटेज एनिमल की बात कर रही हूँ, नेशनल एनिमल हमारा जो है वो टाइगर है। नेशनल कैलेंडर ऑफ इंडिया इज बेस्ड ऑन साका आयरा, ठीक है, 78 AD को जो स्टार्ट होता है विद चैत्र एज इट्स फर्स्ट मंथ, जिसको आप चेत बोलते हो। द प्रोजेक्ट टाइगर वॉज लॉन्च्ड इन अप्रैल 1973, ठीक है। तो ये भी एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है बिकॉज 1973 से पहले जो एशियाटिक लॉयन था वो हमारा नेशनल एनिमल था, ठीक है, जो बब्बर शेर होता है। तो उसके बाद जो है वो प्रोजेक्ट टाइगर की जो नंबर था वो रिड्यूस होना शुरू हो गया था, तो प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया अप्रैल 1973 में, उसके बाद इसको जो था वो एज अ अपना नेशनल एनिमल भी कह दिया गया, डेजिग्नेट कर दिया गया। नेशनल ट्री ऑफ इंडिया इज फाइकस बेंगालसिस, तो फिग ट्री जो होता है, ठीक है, बरगद का पेड़ जो होता है, दैट इज नेशनल ट्री ऑफ इंडिया। द सेकंड वुमेन टू बी अपॉइंटेड एज इन चार्ज ऑफ डिफेंस मिनिस्ट्री आफ्टर इंदिरा गांधी श्रीमती निर्मला सीतारमन, जो जिनकी अभी अपॉइंटमेंट हुई है। द करंट चेयरमैन ऑफ यूपीएससी इज प्रोफेसर डेविड आर स्मिलेट एंड ही इज गोइंग टू रिटायर ऑन 21st January 2018। करंट चेयरमैन ऑफ नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन इज जस्टिस एचएल दत्तू। करंट चेयरमैन ऑफ सेबी इज अजय त्यागी। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, हु हैज बीन अपॉइंटेड रिसेंटली एज चेयरमैन ऑफ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, दैट इज रजनीश कुमार, ठीक है। तो पहले अरुंधति भट्टाचार्य थी, आपको पता है, ठीक है, 2 साल तक वो रही हैं, तो अभी इनको रजनीश कुमार को अपॉइंट किया गया एज अ चेयरमैन ऑफ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। सो दैट्स ऑल, इफ यू लाइक प्लीज सब्सक्राइब टू फतेह एडुकॉम। थैंक यू वेरी मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग।